बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि सब शकीन भरा ठीक होने तो सब का शौक भी ठीक जा रहा है जी। दुआ करते हैं अल्लाह सब के शौक में सलामत रखे तो सब में सलामत रखे। अज असीं माशाअल्लाह जिस तरह ही वेली आए हैं, जिस तरह ही अपना आन के देखा तो तोते मटकी के बैठे थे। काफ़ी दिनों तो उन्होंने वेख्या नहीं तो मैं गौर नाल देखा तो उन्हें माशाअल्लाह आंडे दे दिते हैं। हुगरोमन ने तोतिया ने आस्ट्रेलिया ने माशाअल्लाह आंडे दे दिते। आप भी देखते हैं तो तुहानूं भी दिखाने। चलो जी चलते हैं इंशाल्लाह तोतियां वाले सैटअप च। आ गया जी माशाअल्लाह तोते वाले सैटअप च। खरगोश है पहलों तो साढ़े नाल पहली मुलाकात तो खरगोशों की होंदी है। इन्हां दे करके कुंडी लानी पैंदी है, नहीं तो बाहर निकल जाते मुड़ के सारे दरख्तों की सत्यानाश कर देंगे। तो कुंडी की सब तो पहलों तो कुंडी लगानी पैंदी है सानू। कुंडी भी अंदरों बहुत औखी लगती है। यह कुंडी गई अलग। यह खरगोश चेक करो, यह तोते मसला चेक करो। यह भी मटकी के बैठे आ। उम्मीद बड़ी अल्लाह के घर की भी भी कोई 2-4 दिनों के आंडे ला देंगे। लेकिन इन्हों का पता नहीं की मसला वा, बच्चे आंडे क्यों नहीं ला रहे। ये कोई मसला हो तो कोई दस सकता है। पेयर ही है, कन्फर्म पेयर। पता नहीं इन्होंने इशू की है। अजे तक बॉक्स के भी नहीं गए जोड़े कॉकटेल तो पता है जी मसला। इन्ना नहीं अजे तक कोई कीता, कोई प्यार मोहब्बत भी नहीं करते। इस तो बाद है जी माशाअल्लाह। ए चेक करो तोती बिच बैठी है तो नर बाहर फीमेल अंदर है। माशाअल्लाह आंडे 4 के 5 आंडे दिते माशाअल्लाह। माशाअल्लाह कहने तो बगैर कोई ना जाए जी। माशाअल्लाह क्यों माशाअल्लाह अल्लाह ने शौक फिर दोबारा सलामत करता वा। अल्लाह इस तरह सारे का शौक सलामत रखे तो साडा भी सलामत रखे। ये तो दुआ ही करते हैं भाई। इस तो पता चलता है जी। बाकी तुहानूं जानवरों का भी शौक करा देने। है जी साडे कोल वड्डी मुर्गी। इनू 64 वाली मुर्गी कहा जाता जी साडे इस पिंड च। मेरे घर की नहीं है, किसी दोस्त ने लियांदी सी। उस तो अगों मैं परचेज की है। पान दे पत्ते वाला मछला मुर्गा चेक करो। ये भी इस तरह ही असीं लिया किसी दोस्त को। ये भी बाय किया वा। इस तो बाद माशाअल्लाह तुहानूं घर की ब्रीड भी चेक कराने मसला जी हुण निकली है। 11 चूचे माशाअल्लाह इस मादी ने कड्ढे सी जी। घर की ब्रीड है जी माशाअल्लाह। मादी भी नहीं सी साडी घर की ब्रीड। इन्होंने माशाअल्लाह खुला समान दिता, थले रूड़ी दाना पानी इत्थे माशाअल्लाह चोगते रहिंदे। माशाअल्लाह ग्रोथ भी इन्हां दी पूरी प्रॉपर चल रही। कोई इन्होंने फीड वगैरह नहीं लाई। मैनूं काफ़ी दोस्तों ने कहा भी इन्होंने फीड ला दे। मैं कहा नहीं यार, मैं इन्होंने फीड कोई नहीं लानी। ये मैं सील रखे ना, मैं ब्रायलर कोई नहीं करना माशाअल्लाह। तो बाद आम मादियाँ बैठियाँ जी। एक वो बैठी माशाअल्लाह नुकरे तो एक ब्लैक मादी है जी। इन्हों के भी काफ़ी दिन गुजर चुके हैं, तो 9-10 दिन गुजर चुके हैं। इन्हें भी इंशाअल्लाह अल्लाह के फैसले करना लहरा मेरा करनी। एक और मादी बह गई है पाड़े दे थल्ले अंडे पा देने इंशाअल्लाह से 1-2 दिनों तक। और मादी है चिट्टा कुकड़ा मादी है। जो चीना मुर्गा से वो नाल से आंडे तो आंडे से 2 कुकड़ियाँ थले पा दिते, पेलियां थले उन्होंने थले कर दिते। हुण ये थले आंडे पावांगे लियान के। एक दोस्त को खड़े पे आंडे तो वो लियान के पावांगे। हुण चलते हैं जी इंशाअल्लाह। तुहानूं कबूतरों का शौक भी कराने तो बाकी जानवरों का शौक भी कराने। कबूतर है जी माशाअल्लाह। सर्दी काफ़ी ज़्यादा आ गई है। नस्ल निकलते देसी बाहर न। कबूतर है जी माशाअल्लाह। और कबूतरी ने फिर आंडे देते। जोड़ा लग गया माशाअल्लाह। फिर वो उत्ते भी जोड़ा लग गया। जोड़े जोड़े माशाअल्लाह आ गए हुण अल्लाह दी खैर आ। अगे तो साढ़े कोल एक ही कबूतर सीगा ते 3-4 कबूतरियां सी। हुण तो माशाअल्लाह अल्लाह दी खैर आ। हुण तो तकरीबन उन्ने ही कबूतर है तो उन्नी ही कबूतरियां। हर चीज़ माशाअल्लाह चूचे निकले। लो जी माशाअल्लाह अल्लाह दी रहमतां जी। इधर भी इन्होंने भी वो पुरसकून माहौल दिता। रूड़ी शूड़ी दी, गोया शोया सुट्टा बिच आप चुग चुग के तो दूसरे दिन सफाई करके तो फिर नवा एक दिन खुड्डा साफ रख के तो फिर नवा गोया पा दईदा।
ਇਹ ਰੂੜੀ 'ਚ ਖੁਸ਼ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰੋਥ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਡਲਟ ਪੱਠੇ ਆ ਉਹ ਫਾਰ ਸੇਲ ਵੀ ਆ। ਜਿਸ ਭਾਈ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਭਾਈ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਫਾਰ ਸੇਲ ਲਈ ਵੀ ਰੱਖੇ। ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਸਵਾਏ ਇੱਕ ਚੀਨੇ ਤੋਂ, ਇਹ ਚੀਨਾ ਪੱਠਾ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤਾ, ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਸਵਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਉਹ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਆਣ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਕਾਰਗੋ ਡਿਲੀਵਰੀ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਫਰਾਡ ਵਾਲਾ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਵੱਡੀ ਮਾਦੀ ਆ ਅਮਰੋਇਆਂ ਦੇ ਕਰਾਸ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੀ। ਉਮੀਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇਗੀ। ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੇ ਜਾਓ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।